नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज दुबे। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आप सबको टाइपिंग टेस्ट के बारे में बताएंगे। जैसा आप देख रहे हैं, टाइपिंग स्पीड 50 मिनट आया है। ऐसे ही अगर टाइपिंग सीखना है तो आप हमें कमेंट करें। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।